अरे हल्कू भाई, जल्दी चलो रे, घर बनाने का ठेका मिला है रे, वो भी प्रधान का रे। अरे वाह रे, आज तो बढ़िया काम मिल गया रे। इसी बहाने प्रधान की बिटिया भी पटा लेंगे रे। जल्दी भाग रे भाई, कहीं ये काम हाथ से निकल ना जाए रे। आज तो मजा ही आ जाएगा रे। लो प्रधान जी, हम आ गए रे। अब तुम टेंशन ना लो रे, हम बना के देंगे रशानिया महल रे। अरे झोपड़ी वालों, मुझे तुम पे पूरा यकीन है रे। मेरा रशनिया महल बना के ही मानोगे रे। अब जल्दी से काम पे लग जा रे भाई, घर बनाने के बाद ही तो मिलेगी प्रधान की बेटी देखने। चल जल्दी। हल्क भाई, आखिर ये प्रधान की बिटिया दिखती कैसी होगी रे? मैंने सुना है बिल्कुल रसानिया जैसी दिखती है रे। अरे अनर्थ हो गया रे, मेरी बेटी को जंगल की गुफा का राक्षस उठा कर ले गया रे। अब क्या करूं रे? तू रो मत रे प्रधान, हम दोनों तेरी बिटिया को बचा कर लाएंगे रे और उस राक्षस को हरा देंगे रे। ये तो बहुत डरावना जंगल है रे। वो देख, वहाँ पर है गुफा रे। चल जल्दी चल रे। भाई ये कैसी गुफा है रे? इतना अंधेरा है रे, बल्ब जला दे रे। मजाक मत कर रे। अरे ओ झोपड़ी वाली, कहाँ है रे? हम तुझे बचाने आए हैं रे। भाई वो देख, सामने से कोई आ रहा है रे। हल्कू रे, शुक्रिया रे इतनी दूर आने के लिए। मैं तो बस घूमने आई थी रे। चल घर चल रे। इनको क्या पता, मैं ही राक्षस हूँ। बस एक बार गांव के अंदर चली जाऊँ, फिर सबका खेल खत्म कर दूंगी। पार्ट 2 का वेट करो।